सुबह हो गई, सबको जगाना है। मुर्गा करके कुकड़ू को सुबह को बुलाए। सुबह लेकिन कुकड़ू को से पहले चले आए। मुर्गा करके कुकड़ू को अब किसको जगाए। कहानी है एक छोटी सी चिड़िया की जो एक जंगल में मजे से रहती थी। इस चिड़िया को सब कहते थे बड़े प्यार से चिड़िया रानी चतुर बहादुर। तुम अपने अंडों को बहुत ज्यादा प्यार करती हो। क्यों नहीं, ये है ही इतने प्यारे, नहीं क्या? देखो जी आके देखो, मेरे ये अंडे प्यारे, दुनिया में सबसे न्यारे, इनसे ही तो निकलेंगे मेरे नन्हे चूचे बच्चे, मेरे प्यारे प्यारे बच्चे। मैं उनके साथ उड़ूंगी, वो मेरे साथ के पार उड़ेंगे। मेरे बच्चों मान के कहना, तुम सांप से बच के रहना, सागर से बच के उड़ना। देखो जी आके देखो, मेरे ये अंडे प्यारे, दुनिया में सबसे न्यारे। अच्छा अच्छा चतुर बहादुर, बहुत हुआ ये लाड़ प्यार, चलो चले पहाड़ों के पार। मैं भी आऊंगी, मकई के दाने लाऊंगी। अच्छा बच्चों चलती हूँ, आकर तुम्हें खिलाऊंगी। इस तरह चिड़िया रानी चतुर बहादुर उड़ चली साथियों के साथ बादलों के पार। चतुर बहादुर जिस जंगल में रहती थी वहीं पास था एक समंदर, बहुत बड़ा, बहुत ताकतवर, बहुत घमंडी। मैं समंदर भयंकर उमड़ कर गरज कर डराता हूँ थर थर। ये तूफान मेरे यूं लहरे उठावे, उठा के पटक दे मच्छेरों की नावे। करूंगा जरा देखना तुम, चीखेंगी चिड़िया, रोएगा जंगल। अरे घोंसला इसे तो मैं दूंगा, ये तीनों ही अंडे छिपा के रखूंगा। और इस तरह अपने पे इतराता समंदर बहादुर चिड़िया का घोंसला अंडों समेत ले गया। जरूर है कुछ गड़बड़ बात, सारा जंगल है चुपचाप। और चिड़िया चतुर बहादुर के मन में आया एक डर। ओह मेरा घोंसला, मेरे अंडे, उन्हें तो कुछ नहीं हुआ। अरे कहाँ हैं मेरे अंडे, कहाँ हैं मेरे बच्चे, कहाँ हैं?
बहादुर चिड़िया इधर उड़ी उधर उड़ी, पर घोंसला घोंसला नहीं मिला तो नहीं मिला। मोर भाई तुमने देखा है मेरा घोंसला, मेरे अंडे? पता नहीं चतुर्बहादुर, मैं तो डर कर छुप गया था। हमने सब जगह देख लिया, किसी को भी नहीं पता। गया समुंदर, वैसे मुझे उसका क्या डर। मामा मेंढक को पकड़ना थोड़े ही था। सबकी बनती बात बिगाड़ू, सबके बनते काम बिगाड़ू, दस जाता हूँ आकर मैं चुपचाप। सांप जहर भरा दिल, सांप। ये क्या हुआ? मैंने मारी चोंच, मैं ढूंढ रही हूँ अपने अंडे। तुम्हारे अंडे? हो सकता है मेरे पास हो। इस जंगल में मैं सबसे बुरा हूँ, है कि नहीं? ऐ सांप, बता दे चुपचाप, लिए हैं तूने अंडे मेरे? और अगर ना बताऊँ तो? तो जब तक तू बताएगा नहीं, मैं मार मार चोंच तेरा भुर्ता बनाऊंगी। छोड़ो मुझे। तो बता। मैंने नहीं लिए। किसने लिए बोल? बताता हूँ। देखो वो समंदर है ना, उसने लिए है तुम्हारे अंडे। समंदर ने? हाँ, पर तुम समंदर का क्या बिगाड़ सकती हो, वो तो बहुत ताकतवर है। मैं बहुत कुछ बिगाड़ सकती हूँ, मैं समंदर से लड़कर अंडे वापस लूंगी। ये तो अच्छी खबर मिली। चिड़िया रानी चतुर्बहादुर समंदर से लड़ने चली, अंडे वापस लड़के लेगी, पूरी दुनिया देखेगी भाई, पूरी दुनिया देखेगी। अच्छा, चिड़िया रानी चतुर्बहादुर समंदर से लड़ेगी, पूरी दुनिया देखेगी। इस तरह पूरे जंगल में खबर फैल गई कि चिड़िया रानी चतुर्बहादुर अपने अंडों के लिए समंदर से लड़ने चल पड़ी है। देखो तो जरा, समंदर से लड़ने चली चिड़िया। मिस्टर समुंदर, तुम बड़े और ताकतवर जरूर हो, पर मैं अपने अंडों को जान से ज्यादा प्यार करती हूँ। इन्हें मेरे अंडे वापस करने ही पड़ेंगे। करने ही पड़ेंगे? कोई जबरदस्ती है क्या? वापस ना करूं तो मैं तुम्हें पीकर सुखा दूंगी।
समंदर को पी के देगी सुखा। हो गई है देखो पागल चिड़िया। ये नामुमकिन है, असंभव है। कुछ भी होता नहीं असंभव अगर हो दिल में पक्का निश्चय। और चतुर बहादुर ने झुककर समंदर से फूट पिया, पर चतुर बहादुर का इरादा था पक्का। वो घूंट घूंट समंदर का पानी पीती गई। अगर चतुर बहादुर पी जाएगी समंदर, तो लुट जाएगा मेरा भी घर। धीरे धीरे समंदर भी लगा घबराने। ये चतुर बहादुर तो रुकने का नाम ही नहीं ले रही। पीती जा रही है मुझे, पीती ही जा रही है। बूंद बूंद से समंदर बनता है, तो बूंद बूंद से समंदर खत्म भी हो सकता है। चतुर बहादुर पी रही थी बूंद बूंद करके समंदर को। अरे अरे, ये तो सचमुच मुझे सुखा देगी, पी जाएगी मुझे। ये तो रुकती ही नहीं है, क्या करूं? अच्छा अच्छा चिड़िया, ठीक है, रुक जाओ, तुम जीती चतुर बहादुर, तुम्हारे अंडे लौटा दूंगा। चतुर बहादुर जीत गए। चतुर बहादुर जीत गए। बहुत अच्छे। जहाँ चाहे।